गोट का पोर्शन है वो अलहमदिल्ला ज़बरदस्त तरीके से हमने इसकी नीट एंड क्लीननेस और हर चीज़ हो गई। और इन्हें अभी फिलहाल ने इंजेक्शन लगा के फ्री किया। फ्री क्यों किया जी? इंजेक्शन लगा के ये देखिए इसके सिंग पे ये ब्लू ब्लू हुआ है, जिसकी वजह से यहाँ पे हम इंजेक्शन और इसको एक स्प्रे करते हैं, जिसकी वजह से ये इंशाल्लाह ठीक होते हैं। तो फिलहाल ये अभी बिल्कुल ये देखें जी, वो दवाई लगेगी और दवाई लगा के ये बिल्कुल ये देखें, चेक करें इसके ये इसकी रीज़न ये है, कोई मक्खी कोई फ्लाई कोई बैक्टीरिया इसको नहीं चिमड़ेगा, कोई भी नहीं चिपकेगा। ठीक है जी, ये बिल्कुल एक्यूरेट हो जाएगा हमारा माशाल्लाह के साथ। अब गोट का पोर्शन ये हो गया, 2 हीफर्स का पोर्शन ये, 1 हीफर्स का, और वहाँ पे हमारी बिग का हुआ। ठीक है, ये हमारा एक छोटा सा और प्यारा सा खूबसूरत सा फार्म है। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि हर आने वीडियो आप तक पहुँच सके। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में।